कुछ ऐसे उत्सव में ये देश डूब जाता है हर साल जब अपने त्योहार मनाता है। एक साल की छोटी सी खिड़की में न जाने कितने रंग दिखलाता है। जनवरी की धूप में छत और प्यारी लगती जब काए पोचे की आवाज हर घर से आती। जाड़े की सख्ती को नर्म बनाते हैं जब रात भर लोहरी की धुन पे नाचते हैं। एक हफ्ते पहले से शुरू हो जाते हैं बगीचे में रंग का कुआं खुद से बनाते हैं। एग्जाम्स का डर ऐसा दूर भागे जब दोस्त रंग का गुब्बारा सर पे दे मारे। किचन का एक हिस्सा पीठा से भर जाता है जब बिहू गीत माँ के फोन में चल जाता है। चाहे पुरानी दिल्ली की गली हो या लखनऊ का अमीनाबाद, रात 2 बजे तक पहरे लगाए आधे चांद के नीचे पुरानी दोस्ती का स्वाद बिरयानी से और उभर आए। नोक झोंक छोड़ के भाई बहन पास आ जाएं। ऐसा भी एक दिन आए बात शुरू हो रक्षा के धागे से तो भाई के तोहफे से ही पूरी हो जाए। पांव थिरकेंगे और दिल की धड़कन बढ़ेगी जब गणपति की टोली ढोल बजा के साथ निकलेगी। विसर्जन ऐसा हो जो आंखें नम कर दे जब सिर्फ गणपति बप्पा मोरिया जुबां से निकले। गली पे टंगा दही हांडी कृष्ण की छोटी सेना फोड़े। एक जन्मदिन ऐसा भी जहां जब सारा मोहल्ला एक साथ बोले जय श्री कृष्ण। 9 रात्रियों का ऐसा जश्न चारों दिशाओं से गूंज आए। कहीं रामलीला तो कहीं पंडाल की रोशनी, अच्छाई की हुई जीत ऐसी जो मन से रावण नष्ट हो जाए। दिवाली की शुरुआत सिर्फ एथनिक कपड़े पहन के ही करते, हम घर को भी रोशनी की चादर से ढक देते। त्योहार भले खत्म हो जाएं, ताश के पत्ते फिर भी चलते रहते। छोटे छोटे तारे घर के दरीचे पे लगाते, हम सेंटा के तोहफे का इंतजार मिलकर करते। न्यू ईयर के रेजोल्यूशंस चाहे टूट भी जाएं, नए साल के जश्न में कोई कमी नहीं छोड़ते। सेलिब्रेशन का बहाना एक हो तो बताएं, त्योहार चाहे कितने अलग हो जाएं, पीढ़ी दर पीढ़ी ये देश यही दर्शाता है हमसे बेहतर जश्न आखिर कौन मनाता है।